देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये LA4440 का डुअल स्टीरियो एम्पलीफायर है, यानी कि 2 चैनल का एम्पलीफायर है। और ये एम्पलीफायर यहाँ पर ब्रिज मोड में दोस्तों 12 वोल्ट सिंगल सप्लाई से यहाँ पर ये ऑपरेट करता है। और इसमें आमतौर पर आने वाली जो दिक्कत है, प्रॉब्लम है, आईसी की प्रॉब्लम आती है दोस्तों। और आईसी की जब भी इसमें प्रॉब्लम आएगी, कोई भी एम्पलीफायर में आईसी से अगर रिलेटेड प्रॉब्लम आएंगी, तो वहाँ पर वो एम्पलीफायर जो है अच्छे से जो साउंड प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा दोस्तों। और उसमें जो है बेकार सा साउंड आएगा, खरखरा सा साउंड आएगा। देख सकते हो इसके यहाँ पर दोनों भी आईसी जो है वो यहाँ पर बेकार हो चुकी है दोस्तों, यानी कि जल चुकी है। अगर आपके केस में कोई भी ऐसा फॉल्ट आता है दोस्तों, तो आपने सीधे आईसी को रिप्लेस कर देना है। आपका जो यहाँ पर साउंड का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। और कभी कभी जो है ये छोटे मोटे यहाँ पर कैपेसिटर रेजिस्टेंस होते हैं, ये अगर बेकार हो जाती है तो इनसे भी यहाँ पर प्रॉब्लम आता है। और ये बास्टेबल वाली यहाँ पर ऑडियो बोर्ड है दोस्तों, जिससे कि आपको यहाँ पर बास्टेबल और साउंड आउटपुट मिलता है 20+20 वाट का। आई होप जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करें। थैंक्स फॉर